जनाब, मेरा दर्द तुम लोग क्या समझोगे? कलम मुझसे मांगती थी और लव लेटर किसी और को देती थी। शाबाश बेटा। जनाब, दुनिया का कोना कोना देख चुका हूँ, अब ससुराल देखना बाकी है। अब पैसा और खूबसूरती इंसान को घमंडी बना देता है। भगवान का लाख लाख शुक्र है हम गोबर का छीले। एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। अरे मैंने तुम्हें देखा झाड़ू जैसे बालों में, मेकअप से ढकती हो तुम पिंपल वाले गालों में। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। जनाब, जब बीबी कहे कुछ मत करो, ए भुला गए नहीं हो। बस हवा निकल गई। जनाब, दुनिया का हर एक पति अपने पत्नी पे मरता है, वो बात अलग है कि घुट घुट के मरता है। पागल नहीं है भैया, हमारा दिमाग जनाब, अगर कसम खाने से कोई मरता तो इस दुनिया के आधे बाबू सोना कब के निपट गए होते। मम्मी कसम में मौसी से बात कर रही थी। हमको मारो, हमको जिंदा मत छोड़ो, खा लो। रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का बुक्की नहीं करने का। जनाब, आज से मैंने सारे गलत काम छोड़ दिया, अब मैं दिल लगा के मेहनत करके चोरी करूंगा। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। गाना सुनाऊंगा, ऐसा गाना सुनाऊंगा आप लोग सुनेंगे तो पागल हो जाएंगे। तब रहा तो मत सुनाओ, छोड़ो। तब रहा माना कोई पागल हो गए हम सुनते क्या करें, तो सुराया तो। जनाब, सब अपनी गर्लफ्रेंड को गुलाब का फूल देते हैं, चॉकलेट देते हैं, मैं अपनी गर्लफ्रेंड को बर्तन धोने वाला साबुन दूंगा और वॉशिंग पाउडर निरमा। हमारा दिमाग खराब। जनाब, ये लाइन मेरी प्यारी सी गर्लफ्रेंड के लिए, कि दिल घायल हो जाता है जब लहराते हैं उसके केस, कि दिल घायल हो जाता है जब लहराते हैं उसके केस, और बंदरिया जैसी हरकतें, चुड़ैल जैसा फेस। एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। हेलो गाइस, ये गाना है मेरी गर्लफ्रेंड के लिए, कि फूलों का तारों का सबका कहना है, 1000 में मेरी बहना। बहना कहाँ से?